दुनिया में बहुत लोग हैं जिन्हें घर के खाना पसंद नहीं आती है। उनमें से मैं भी एक हूँ। इसीलिए मैं दुकान पे बैठ के अकेली रोज पार्टी करती हूँ। अरे भाई, फुल वाले आइसक्रीम तो बहुत टेस्टी। अरे दीदी, आप कभी नहीं सुधरोगी। ये लो, जल्दी से मुझे एक पैकेट गोगा के अचार दे दो। अरे गुड़िया, उधारी रखी है, उठा ले। अच्छा ठीक है दीदी। अरे वाह, आज तो पूरा पैकेट अकेले खाऊंगी। अरे ये क्या, ये तो खाली है। अरे दीदी, ये देखो, इसके अंदर तो कुछ भी नहीं है। अरे हाँ, छुटकी है तो मैं ही निकाल के खा गई थी। अरे रुक जा छुटकी, मैं तुझे दूसरी पैकेट देती हूँ। रुक जा, मैं टेस्ट करके देख लेती हूँ। अरे ये देख छुटकी, इसमें पूरा लबालब भरी है। अच्छा ठीक है दीदी, यही वाला पैकेट ही दे दो।